Today we will discuss a new topic of pharmacology, drugs used in कफ, यानी कि जो कफ होती है उसमें जो ड्रग्स यूज होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले जो कफ होती है उसको हम 2 पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक होती है ड्राई कफ, एक होती है प्रोडक्टिव कफ। तो जो ड्राई कफ और प्रोडक्टिव कफ होती है उसमें जो ड्रग्स यूज होते हैं वो दोनों अलग अलग होते हैं, यानी कि जो ड्राई कफ होती है उसमें जो ड्रग्स यूज होते हैं वो अलग होते हैं और प्रोडक्टिव कफ में जो ड्रग्स होते हैं यूज होते हैं वो अलग होते हैं। तो एक एक करके इनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इनका क्लासिफिकेशन। हमने देखा कि ड्राई कफ और प्रोडक्टिव कफ 2 पार्ट्स होते हैं कफ के। तो जो ड्राई कफ में जो ड्रग्स यूज होते हैं उनको हम बोलते हैं एंटीटस्सिव ग्रुप ऑफ ड्रग्स, और जो ड्रग्स यूज होते हैं प्रोडक्टिव कफ में उनको हम बोलते हैं म्यूकोकाइनेटिक्स। तो जो एंटीटस्सिव ग्रुप ऑफ ड्रग्स होते हैं वो क्या करते हैं, इनहिबिट कफ सेंटर इन द ब्रेन स्टेम, यानी कि जो ब्रेन स्टेम में कफ का सेंटर होता है उसको इनहिबिट कर देते हैं। और जो प्रोडक्टिव कफ में जो ड्रग्स यूज होते हैं उनको हम बोलते हैं म्यूकोकाइनेटिक्स, वो क्या करते हैं, म्यूकस की क्लियरेंस के बारे में क्लियरेंस कराते हैं। तो हम सबसे पहले बात करते हैं एंटीटस्सिव ग्रुप ऑफ ड्रग के बारे में। तो जो एंटीटस्सिव ग्रुप के ड्रग्स हैं उनको हम 4 पढ़ने हैं हमको केवल। पहला है नो स्कैपिन, दूसरा है डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन, थर्ड है कोडीन और फोर्थ है फोलकोडीन। तो आप इसको एक ट्रिक से याद रख सकते हो, जैसे NODCP, नो DCP। तो ये हमने देखा एंटीटस्सिव ग्रुप ऑफ ड्रग के बारे में। अब हम देखेंगे म्यूकोकाइनेटिक्स के बारे में। तो जो म्यूकोकाइनेटिक्स ग्रुप ऑफ ड्रग्स होते हैं उनको फर्दर हम 2 पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक होते हैं एक्सपेक्टोरेंट, एक होते हैं म्यूकोलाइटिक्स। तो जो एक्सपेक्टोरेंट होते हैं वो क्या कराते हैं, वो इंक्रीज सिक्रीशन, किस चीज़ का, जो हमारा एयर पैसेज है उसके अंदर सिक्रीशन को इंक्रीज कराते हैं। और जो म्यूकोलाइटिक्स होते हैं वो क्या कराते हैं, लाइसिस ऑफ द म्यूकस, यानी कि म्यूकस की लाइसिस कराते हैं। अब हम पहले देखेंगे एक्सपेक्टोरेंट के बारे में कि जो एक्सपेक्टोरेंट होते हैं उसके अंदर कौन कौन से ड्रग्स आते हैं। तो जो एक्सपेक्टोरेंट के अंदर जो ड्रग्स आते हैं, पहला आता है पोटेशियम आयोडाइड, दूसरा आता है गुआफेंसिन। आप इसको याद रख सकते हो बायोट्रिक PG। अब हम देखेंगे म्यूकोलाइटिक्स के बारे में। म्यूकोलाइटिक्स में जो ड्रग्स आते हैं वो होते हैं ब्रोमहेक्सेन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइलसिस्टीन एंड द डोर्निज अल्फा। आप इसको याद रख सकते हो बायोट्रिक BAAD, यानी कि बाद। तो हमने देखा जो कफ में ड्रग्स यूज होते हैं उनके बारे में। अगली वीडियो में हम कुछ और पढ़ेंगे। थैंक यू।